अगर आप मैनुअल मशीन पर बॉल डिजाइन, चेन्स रिंग डिजाइन, मंगलसूत्र, बाटी बूटी और ऐसी कोई यूनिक ज्वेलरी डिजाइन बनाना सीखना चाहते हो तो आप मुझसे सीधे संपर्क कर सकते हो। मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। और अगर आप रोजाना नए नए डिजाइन और ज्वेलरी मेकिंग से जुड़े वीडियो और फोटो देखना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर जरूर फॉलो करें। ऐसे ही शानदार वीडियो के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अब आए और देखते हैं इस डिज़ाइन की पूरी प्रोसेस।